अस्सलाम वालेकुम नाजरीन मैं सैदाह आबेदी आपकी मेज़बान आज आपकी ख़िदमत में सर्दियों की बीमारी की एक पोस्ट लाई हूँ शुरू करती हूँ बिसमिल्र रहमहम रब शराली सदरी व अमरी वयसरलीमरी बहलुलाक़दत मिलसानी यफ़ह कौली सल अद्दिन आले मोहम्मद कम सल इब्राहिमा वाल इब्राहिम इनका हमीदुमजीद बारिकल मोहम्मदिन आले मोहम्मद कम अबारक्ता इब्राहिम अबाला अला इब्राहिम अबा आ हमद मजीद जी हाँ तो ये बीमारी है सर्दियों की जैसा कि हम सब जानते हैं कि बच्चे बहुत नाजुक होते हैं और सर्दियों की आमद पर अगर उनका ख़्याल ना रखा जाए तो उनको कुछ ना कुछ मसले हो जाते हैं खांसी नज़ला ज़ुकाम बुखार लेकिन इन सब चीज़ों का ताल्लुक़ होता किस चीज़ से है कभी ये सोचा आपने जी हाँ हमारे जो फेफड़े हैं वो हमारी पुश्त से लगे हुए हैं ना और चीज़ें तो हमारी पुश्त के यानी पेट की जानब है लेकिन फेफड़े पुश्त से लगे हुए हैं नतीजा ये होता है कि अगर हमारी बच्चे की या बड़े की पुष्ट मुतासर हो रही है ठंडक से तो सॉरी तो आपके फेफड़े भी मुतासर हो सकते हैं और मौसमी नज़ला ज़ुकाम फ़्लू आपको फ़्लू आपको मुतासर कर सकता है और ख्याल ना रखने की सूरत में ये तकलीफ़ पहुँचाती है बीमारी फेफड़ों की अब मैं आपको बता रही हूँ पहले तो मैं इसका इलाज बताए दे रही हूँ बच्चों ये बच्चों के लिए बता रही हूँ अब उन बड़ों के लिए जो कि बड़ी जल्दी मुतासर हो जाते हैं ठंडक से तो इसका इलाज ये है कि आप सबसे पहले अपने बच्चे के लिए एक वो कीजिए हमारे ज़माने में वो पहनाई जाती थी सद्रियाँ सदरी का मतलब था कि हमें ऐसे रुई भरी हुई बहुत ही बारीक सी रुई के तह बना के घर में बड़ी बूढ़ियाँ बना देती थी और वो हमें पहनाई जाती थी हमें से जिस बच्चे का नज़ले जुकाम का ज़्यादा उस तरफ रुझान होता था और फिर हमारे घर में वो नहीं होती थी ये मसाइल होते थे लेकिन इतने नहीं कि जो तकलीफ़ पहुँचाएँ और ये तो हो गया एक एहतियाती तदबीर यहाँ तक कि सोते में भी बच्चे के सीने पर सदरी मौजूद होनी चाहिए क्योंकि बच्चे क्या करते हैं लाते मार के अपना उतार देते हैं कम्फर्ट जो होता है और फिर जब माएँ देखती हैं तो वो खुले पड़े होते हैं फिर नतीजा ये होता है कभी बुखार हो जाता है कभी नज़ला हो जाता है कभी खांसी हो जाती है यानी फेफड़े मुतासर हो जाते हैं अब इसका क्या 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 होता है अगर हम ख्याल ना करें तो इसमें बिगड़ के क्या क्या चीज़ होती है फेफड़े का कैंसर हो जाता है फेफड़े में इन्फेक्शन हो जाता है जो बड़ी मुश्किल से जाता है और फेफड़ों में पानी भर जाता है आपने सुना भी होगा और खाने पीने में बहुत एहतियात करनी चाहिए मासूम बच्चों के साथ क्योंकि क्या होता है कि हम खाने पीने में अगर एहतियात नहीं करते हैं तो वो जो चिकनाई होती है हमारे पेटों में जाती है वो बराह रास्त की जो सुराख होते हैं छोटे छोटे हवा के उसके लिए तो वो उसके अंदर जाके चर्बी जम जाती है चर्बी तेल जो अलम गलम खाया होता है तो वो उसकी वजह से इन्फेक्शन हो जाता है और बच्चा घुटी हुई खांसी खाँसता है बच्चा हो या बड़ा हो तो कोशिश कीजिए कि वो ना हो यानी खाने पीने में भी इब्ताल रहे अब मैं सबसे पहले बताना चाहती हूँ मरज़ की मैंने इब्तई वो चीज़ें बता दी हैं अब मैं बता रही हूँ उसके लिए एहतियात के लिए कि खाने पीने में चिकन सूप है और बच्चे को या बड़े को उसका फेफड़े अगर कमज़ोर हैं तो हफ्ते में कम से कम तीन बार उसको ड्राई फ्रूट दीजिए एक मुट्ठी भर के मिक्स ड्राई फ्रूट ताकि सब चीज़ें उसके खाने में शामिल हो जाएं और उसके अलावा क्या कीजिए सूप बना के दीजिए और हड्डियों और गुडियाँ ये दो चीज़ें मिक्स करके उनका सूप बना के ये घर के तमाम अफराद पिए तो फिर फेफड़ों की कम से कम तकलीफ़ें सर उठाएंगी सर्दियों में और बच्चे का मुकम्मल सीना महफूज हो जाएगा बच्चे का या बड़े का दूसरा काम ये कीजिए कि अगर खुदा न करे घर में कोई ऐसा मरीज है जिसको के सांस लेने में मुश्किल होती है ख़ास मौक़ों पर तो उसके लिए ऑक्सीजन सिलेंडर का ज़रूर इंतज़ाम रखिए ये जदीद दुनिया की ये ऐसी सहूलियात हैं कि इससे इस्तः किया जा सकता है उसके अलावा जो बच्चे इतने बड़े हैं जिनको के तरबियत दी जा सकती है उनको सांस लेने की मशक़ें सिखाइए बड़े भी और छोटे भी जैसे मराकबा होता है ना सांस अंदर खींच लेते हैं फिर बाहर निकालते हैं एक ख़ास टाइम के बाद तो ये जो मराकबे की जो वो होती है कैफियत ये फेफड़ों को बहुत मज़बूत करती है जहाँ जिसम के और अज़ा को मज़बूत करती है वहाँ फेफड़ों को भी करती है और ऐसे में जो फेफड़ों के मरीज़ हैं उनको ऑक्सीजन की ज़रूरत कम से कम पड़ती है और वो अपनी निगरानी में अपने ही उसमें खुद अपने इलाज से अपने जिस्म को मजबूत कर सकते हैं इसमें कोई पाई पैसा भी खर्च नहीं होता है बैठ के सिर्फ मराकबा करना होता है दस पंद्रह मिनट बच्चे दस पंद्रह मिनट तो नहीं बैठेंगे उनका तो दो मिनट बैठना दुश्वार होता है लेकिन उनको समझा बुझा के दो चार मिनट की वो करवाइए फिर उनके सामने जब बड़े करेंगे ये प्रैक्टिस तो वो खुद खुद ही लाइन पे आ जाएंगे उसके अलावा जो चीज़ है वो ये है कि नारंगजी रंग के अमराज में नारंगी रंग अक्सीर का दर्जा रखता है जैसे कोई हाई पावर इंजेक्शन लगा के मरीज को ठीक कर दे तो इसका तरीक़ा वही है कि स्टडी लैंप ले लीजिए उसके उसके अंदर सौ पावर का बल्ब लगाइए और उसके ऊपर सेलोफिन पेपर चढ़ा लीजिए और जिसको तकलीफ़ हो उसको दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट दिन और रात में दो दफ़ा तीन दफ़ा लाइट दे दी है ये मैं खुद अपने बच्चों के साथ भी कर सक कर चुकी हूँ अभी जब मैं एडमिंटन में रह रही थी तो जिन दिनों छः सात सात साल तो तकरीबन मैं एडमिंटन में रह के आई उन दिनों मेरे अपने बेटे को जो माशाल्लाह खुद चार बच्चों का बाप है